जय बोला कि सारे भाइयों ने भाइयों रास्ता है गोमुख जाने का। अब तो फिलहाल कम बारिश है भाई, अगर ज़्यादा बारिश हो जाए तो ये पुल टूट जाए हैं और इस वजह से गोमुख का रास्ता बिल्कुल रोक दिया जाए। आप देख सको भाई कितना बढ़िया नज़ारा है, कितना साफ़ सुथरा गंगा जल है। ये नज़ारा जो यहाँ पे आप देख सकते हो भाई, आपको इस दुनिया के किसी भी कोने में देखने को नहीं मिलेगा भाई। यहाँ पे ये मान के चलो जितने भी कांवड़ी यात्रा में हैं उसके 1% भी नहीं कह सकते हम, 1% से भी कुछ ही कम परसेंट लोग यहाँ पे आए भाई इस नज़ारे को दर्शन करने के लिए। जय भोलेनाथ, जय गंगे मैया।